Kishanganj needs no introduction, as we all know that this school celebrated its 50th foundation day recently. During these 50 years, this school has seen many ups and downs, but the journey of this institution never stopped. Sayyid Hassan, popularly known as Sayyid Bhai, assembled many dedicated teachers who served this institution tirelessly. Mr. Abdul Ahad is one of those teachers who have been serving this institution since 1967. He is not only a distinguished teacher, but a very close associate of Sayyid Bhai. Thank you so much, sir, for joining us here. So let us know from him that how has been his journey in the school. I know about Insan School through the newspaper ad. Then I applied myself and I was called on as interview. Then I came here and Sayyid Bhai interviewed me and selected me as a teacher in Insan School. That is, and I joined on 24th of November 1967. From the very beginning, as I came to Insan School, when I came to Insan School, the school was very short in growing up. It was a little chap, 36 student, like a little chap. But I know, just as I seen Insan School, then I felt myself that the school will grow by day, and it will become a university. As I was thinking at that time, then I started my work with Sayyid Bhai and do everything, and I have devoted my till prime of life, that is the 50 years of my age, and still I am working here. I was serving as a primary teacher and headmaster in charge hostel, then middle school, then high school. बताया कि आप स्कूल से एसोसिएट हैं सिंस 1967, सो बहुत सारी चीजें होंगी जो आपने सैयद भाई से सीखी, सो प्लीज शेयर विद अस दैट व्हाट आर दोस थ्री थिंग्स व्हिच यू लर्न फ्रॉम सैयद भाई. मैं जब इंसान स्कूल आया था after MA B.Ed, during my student life, I have learned myself from the book as a psychology student and B.Ed in education. So whenever I joined Insan School, I add myself something in policy of Sayyid Bhai. That is, I add myself the devotion and sacrifice in life for Insan School. And punctuality in time, this is, and third one is participation and cooperation with the colleagues and the heads. The three things which were important for the education, I did myself with the Sayyid Bhai, and he let me know all these things. I also want to know from you ki Insan School ki bahut sari cheeze aapko और सारे स्कूलों से अलग लगती होंगी, सो वो सारी चीजें हम जानना चाहेंगे जो आपको लगता है कि दोस थिंग्स व्हिच रियली डिस्टिंग्विश इंसान स्कूल फ्रॉम अदर स्कूल्स, सो प्लीज शेयर ऑल दोस थिंग्स विद अस. इंसान स्कूल इज नॉट द स्कूल ओनली, इट इज अ प्लेटफॉर्म, इट इज अ प्लेटफॉर्म ऑफ एजुकेशन टू लर्न समथिंग हियर एंड डू एवरीथिंग. द सेकंड थिंग इज इंसान स्कूल नॉट ए स्कूल ओनली, बट इज ए प्रैक्टिकल लाइफ हियर, यानी तरबियत और तालीम दोनों की जगह. दूसरी स्कूल में सिर्फ तालीम दी जाती है, तरबियत नहीं दी जाती है. हमारे स्कूल इंसान स्कूल में ये फ़र्क है, हमारे तरबियत और तालीम दोनों जो है. इसी वजह से ये रेसिडेंशियल स्कूल भी है कि बच्चों को 24 घंटे का जो निज़ाम है हमारे यहाँ, उस 24 घंटे के निज़ाम में डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्क, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्टिविटीज़ दी जाती है, और सोशल है, रिलीजियस है, एजुकेशनल है, कम्युनिकेशन है, ये सब चीज़ें दी जाती है. इसी वजह से हमारा स्कूल दूसरे स्कूल से बहुत फ़र्क है. जैसे मिसाल के तौर पर बताऊँ कि मैं जब गया था 72 में, 71-72 में जब गया था लड़कों को अपने स्कूल में लाने के लिए, तो मैं वहाँ हेडमास्टर से पूछ करके, सातवीं क्लास में मेरा हाई स्कूल शुरू होने वाला था 72 में, तो मैं हेडमास्टर से मिल करके सातवीं क्लास के लड़कों को तमाम जमा करके हर एक स्कूल, जितने प्राइम हेड मिडिल स्कूल थे किशनगंज के अंदर, हर स्कूल में मैं जाता था और जाके सातवीं क्लास के लड़कों को जमा करके ये कहता था कि हमारे स्कूल इंसान स्कूल और दूसरे स्कूल में क्या फ़र्क है. मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप मेरे यहाँ आइए, मेरे यहाँ नाम लिखाइए, दूसरे स्कूल में मत जाइए, ये मैंने कहता था. मैं बताता कि हमारे स्कूल और दूसरे स्कूल का क्या फ़र्क है. मिसाल के तौर पर सभी स्कूल में जितने पीरियड होते हैं 3 घंटे बचती है, हमारे यहाँ सिर्फ 2 ही घंटे बचती है. दैट मीन्स टू चेंज द क्लास ओनली,
सभी स्कूलों में ब्लैक बोर्ड हो, इसलिए उसको ब्लैक बोर्ड बोलते हैं। हमारे यहाँ ग्रीन बोर्ड है। ग्रीन बोर्ड इज आई कैचिंग, बेनिफिट फॉर आई एंड आई कैचिंग, इसीलिए हमारे स्कूल में ग्रीन बोर्ड है, दूसरे स्कूल में ब्लैक बोर्ड है। फर्क हो गया। एक क्वेश्चन और जो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जैसे कि हम सबको हम सब जानते हैं इस बात को कि सैयद भाई द मेन पर्पस ऑफ लाइफ शुड बी ह्यूमैनिटी, कि हर कोई एक ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच रखे, हर किसी में एक जज्बा हो, जज्बा है, खूबी है करने की, दूसरों की मदद करने की। तो जैसे कि आप बता रहे हैं कि सिंस 1967 यू हैव बीन वर्किंग इन दिस स्कूल, तो यहाँ के स्टूडेंट्स के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? That not only they are getting education, but they must be having an humanitarian approach since they belong to this institution, since they belong to this great school. That's I'm telling you. First of all, I told you, it is not the school, but a practical life here. तो यहाँ स्कूल में बच्चों को सिखाया गया और उससे फ़ायदा ये हुआ कि हमारे स्कूल के बच्चे दूसरे जगह जा करके बहुत कामयाब रहे, है ना। तीसरी बात, ये सबसे बड़ी चीज़ हमारा इम्पोर्टेंस इस बात का आता है ना कि करेक्टर इज़ एवरीथिंग, एज इट इज सेज, मनी इज लॉस्ट, नथिंग इज लॉस्ट, हेल्थ इज लॉस्ट, समथिंग इज लॉस्ट, बट करेक्टर इज लॉस्ट, एवरीथिंग इज लॉस्ट। So we have the most important factor for character making, isn't it? Insan School ने इस बात की कोशिश की कि लड़कों के अंदर responsibility, जिम्मेदारी हुआ, punctuality हुआ, character हुआ, religious teaching हुआ, ये सब चीज़ें दूसरे स्कूलों में नहीं है जो हमारे यहाँ। इसीलिए हमारे बच्चे दुनिया के फील्ड में तमाम हर जगह कामयाब रहे हैं अब तक, हो रहे हैं, है ना। तो ऐसे एग्जाम्पल आपको मिलेंगे पूरी दुनिया में, कोई ऐसा मुल्क नहीं छूटा हुआ होगा जहाँ इंसान स्कूल का बच्चा नहीं हो जी। चाहे वो टीचर हो, चाहे वो हेडमास्टर, ये प्रोफेसर हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, एडवोकेट हो, कुछ भी हो, हर जगह मिलेगा। आप जाइए अमेरिका, जाइए जापान, जाइए चीन, जाइए जहाँ जाइए, आपको मेरे स्टूडेंट आपको मिलेंगे। सैयद भाई एक ऐसे इंसान थे, एज वी ऑल नो दैट हु हैज़ बीन वेरी डाउन टू अर्थ। उन्होंने हालांकि बहुत सारे डिग्री यू नो ली, एंड देन आफ्टर दैट ही फ्रॉम यूएस उन्हें बहुत सारे यू नो आफ्टर टेकिंग हिज क्वालिफिकेशन उन्हें बहुत सारी पोस्ट मिल रहा था, एंड ही ऑल्सो वर्क देयर एज एन एसोसिएट प्रोफेसर, बट स्टिल वो सारी लग्जरियस लाइफ को यहाँ छोड़ कर आए। ही वॉज वेरी डाउन टू अर्थ, ओनली हिज मेन विशन, मेन एम वॉज that he wanted to do something for the section of the people, for the weaker section of the people, or this was the reason ki unhone ye ek chhota sa pasmandagi ilaka Kishanganj chuna. To aaj jab main is baat ko sunti hu, so I really get surprised, because aise log dekha jaye to bahut kam hote hain, bahut kam hote hain, because who want to leave all those luxurious life, who want to leave all those you know the better opportunities which you are getting in life, and who don't want to go to US, yes sir. But humne dekha ki wo sari shaan shaukat sab kuch chhodkar wo wapas aa gaye. To ये चीज कैसे हुई आप बताएंगे, और इस चीज के बारे में आपका क्या सोचना है? मेरा सोचना ये है कि चूंकि उनको एजुकेशन से लव द फाउंड ऑफ एजुकेशन, इन्होंने चाहा कि भाई हम तालीम का प्रचार करें, तालीम को आगे बढ़ाएं, है ना। उन्होंने जामिया से बीए किया करने का, अमेरिका को उनको भेजा गया, अमेरिका गए, वहाँ से वजीफ़ा पाने के बाद जब आए तो उन्होंने यही सोचा कि हम ऐसी जगहों में जाएँ, है ना, कि जहाँ इसको फैलाएँ। इससे पहले वो किशनगंज में आया करते थे, जब उनके शेखुल जामिया थे डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब, जब वो जामिया में थे तो उनको किशनगंज भेजते थे बच्चों को लाने के लिए। तो आते थे बच्चे उस वक्त के ज़माने में, यानी 50 ईयर्स 60 ईयर्स बिफोर, बच्चे यहाँ से जाते, एक दो बच्चे किशनगंज से जाते थे। तो सैयद भाई यहाँ को बच्चे लाने के लिए भेजा करते थे। जब वो यहाँ आते थे उस वक्त 50-60 साल पहले, तो क्या देखा कि यहाँ के लोग इलिटरेट हैं, पॉवर्टी है, इसीलिए उन्होंने छोटी से स्टार्ट किया, प्राइमरी स्कूल से 36 बच्चों से स्टार्ट किया। जिस वक्त मैं आया था उस अनग्रेडेड स्कूल था, कोई क्लास नहीं थी उसकी, सिर्फ 36 बच्चे थे। दैट इज कॉल्ड द लिटिल चैप, दैट आई विल टेल यू, टोल्ड यू, इंसान स्कूल वाज़ द लिटिल चैप, बट आई फेल्ड माई सेल्फ दैट इट विल ग्रो अप डे बाई डे एंड विल बिकम ट्री एंड यूनिवर्सिटी।
it has really grown. Yeah. And I'm sure that one day will come that Insan School will definitely become like an Insan University and everyone will get to know. Because I think that Insan School have served a lot to the poor, to the illiterate. Yes, yes, why not? बहुत अच्छा और बहुत ही ये चीज़ बहुत बड़ी बात है. और मैं भी अपनी तौर पर फ्रॉम द वेरी बिगनिंग इन स्टूडेंट लाइफ आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ एजुकेशन. दैट इज व्हाई आई एम इंटरेस्टेड टू डू वर्क विद सैयद भाई. सैयद भाई ने आपको बहुत मोटिवेट भी किया होगा. क्या आई वॉज ऑल्सो फॉन्ड ऑफ स्टिल नो आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ एजुकेशन. I did MA in psychology and it was one of the paper I knew something about education in principle of education, philosophy of education and everything I knew very well. So thank you so much for joining us here. और आपसे बात करके ऐसा लगा, मुझे भी ऐसा फील हो रहा है कि मैंने भी एक इंसान स्कूल की जो शुरुआत से लेकर आज तक आज एक सफ़र किया है और मुझे बहुत अच्छा लगा सुनकर डेफिनेटली सैयद भाई के बारे में, डॉक्टर सैयद हसन के बारे में. और आपने जो इंसान स्कूल के लिए किया उसका भी मुझे बहुत गर्व है. एंड थैंक यू सो मच फॉर योर कोऑपरेशन. थैंक यू बेस्ट ऑफ ऑल इंसान स्कूल. सो थैंक्स अ लॉट फॉर गिविंग अस ऑल दीज इंफॉर्मेशन. थैंक यू वेरी मच.